अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब। और ये है अनबॉक्सिंग फ़िलिप्स एयर फ्रायर मॉडल 9220/20 की। अच्छा, आज जो हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं वो है फ़िलिप्स एयर फ्रायर है, कंडक्शन फ्रायर है। इसमें आपको तेल डालने की ज़रूरत नहीं होती और जिन्हें आप फ्राई कर सकते हैं। बॉक्स में ये लिखा हुआ है 80% लेस फैट इस्तेमाल होता है। इधर भी वही चीज़ लिखी हुई है, फ़िलिप्स एयर फ्रायर वीवा कलेक्शन, हेल्दी टेस्टी एंड फास्ट, यानी चिप्स वगैरह बनाने के लिए। बेसिकली ये आया मेरी बहन के लिए। मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ, मैं कर ही रहा हूँ तो वीडियो बना देते हैं। स्टेक बना सकते हैं आप, इसमें फ्रेंच फ्राइज बना सकते हैं बगैर तेल के। आधा चमचा तेल का डालें और सारा बन जाएगा। एक बात जो आपने ध्यान रखनी है वो मॉडल नंबर है इसका। अगर आप ब्लैक वाला लेना चाहते हो HD9220 अगर लिया है तो मॉडल 20 होना चाहिए, वो 220 पे चलता है। अगर 26 हुआ तो वो 110 में चलता है और जल्दी ख़राब हो जाएगा। इसका बड़ा मसला हुआ था मेरा, बार बार से बात करनी पड़ी थी, फिर जाके ये सही आया। ये मैंने बनाया, उसकी नॉब्स वगैरह की बताई हुई है, बातें किस तरह करने हैं, और उसमें ख़ास कुछ नहीं है। अनबॉक्स करते हैं इसको। डब्बा ज़रा स्टोरेज से आया, अजीब सा डब्बा, इतना साफ़ नहीं है, और चले रेयर हाउस में पड़ा हुआ था और ये बड़ा रेयर चीज़ है, मुश्किल से ही मिलती है यहाँ पे। अगर आप बाहर जाकर लेते हैं दुबई में या वहाँ पे, तो इसके एसेसरीज और भी आती हैं, रैक भी साथ देते हैं। पाकिस्तान में कुछ नहीं आता मेरे ख्याल में, मोस्ट प्रॉब्ली इसके अंदर बुक होनी है। और जो डिवाइडर होता है चिप्स वाले एरिया का, वो भी कई दफ़ा नहीं होगा। देखते हैं निकलता क्या नहीं। मेरा अपना खाली सऊदी अरब वाली वर्जन ही है। डब्बा खोलने पे इधर इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई हैं कि आपने क्या करना है। ये इसका ट्रे होती है, इसके आपने सब कुछ रखना होता है। बाकी ये लिखा हुआ 90% बॉक्स इज़ रिसाइकेबल मटीरियल, कोई ख़ास चीज़ नहीं है। ये खोलने पे देखें, जैसे मैंने पहले कहा था, ट्रे वगैरह कोई नहीं है। एक ये इसकी रेसिपी बुक है, ये इसकी वारंटीज़ वगैरह हैं, और इसका एक ऑनलाइन ऐप होता है, उसके लिए इंफॉर्मेशन होती है। आप ऑनलाइन iOS ऐप होता है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं देखता हूँ अंदर क्या नहीं। कार्डबोर्ड कवरिंग, इसके अंदर ये डिवाइस है। बॉक्स में और कुछ भी नहीं है। ये डिवाइस है इसकी, ये इसका टेम्परेचर गेज है, ये इसका टाइमर है। ये इसके स्टिकर्स लगे हुए हैं यहाँ पे। पीछे से इसकी ग्रिल है, ये बाहर निकलने के लिए, हीट निकालने के लिए। ये इसका रिट्रैक्टेबल तार है जो वापस अंदर हो जाती है। और ये इसका ये फ्रायर है, ये हटाना है बीच में। ये इसका फ्रायर है, ये मेरे ख्याल में बटन लगेगा यहाँ से। इसके अंदर आपने वो चिप्स वगैरह डालने, वापस अंदर लगाएंगे, टाइमर सेट करना है, टेम्परेचर करना है, और रेडी। तो देखते हैं थोड़ा डाइट कॉन्शियस हो रहे हैं हम लोग घर वाले। मुझे भी अपना वजन थोड़ा कम करना है, तो इसलिए हमने ये मंगाया। देखते हैं कि क्या है। आई विल ट्राई टू गिव अ रिव्यू। अगर चिप्स अच्छे बने इसमें, तो एक चिप्स आपको ऑनलाइन भी बना कर दिखाएंगे। तो छोटी सी अनबॉक्सिंग थी फ़िलिप्स एयर फ्रायर ओवन की। 9220/20 वर्जन है ये। एंड बाकी मैंने ये बता दी, यहाँ पर उन्होंने ये लिखा हुआ है इसमें क्या क्या बना सकते हैं। 200 डिग्रीज़ पे आपने बनाना हो तो स्टेक्स होनी है। 180 पे आपके फ्रेंच फ्राइज़ होते हैं। 180 पे ड्रम स्टिक भी बनती है। स्टेक आपके कितने मिनट में लगी, टाइमिंग लिखे हुए हैं। बाकी जो इसकी ये बुक है, इसमें काफ़ी अच्छी रेसिपीज़ है। ये भी दिखाई, जब 3 मिनट की भी हुई है वीडियो, खास नहीं है। ओके, हाँ ठीक है सर। ये इसकी वारंटी, इंटरनेशनल वारंटी, क्विक स्टार्ट गाइड, ये इसकी अरबी में वो है
ये तो किसी काम की नहीं रही हमारी, ये सब एक्चुअली बुक करना, चार्ट डालना है, अरबी क्या समझ आती होगी हमें। मगर वट एवर आई कैन डाउनलोड, ये तो कोई मसला नहीं है, डाउनलोड हो जाती है, ऑनलाइन डाउनलोड करके आईपैड पर देख लेंगे, क्योंकि सऊदी अरब से आया तो उसमें अरबी में था। तो बस ये अनबॉक्सिंग थी इसकी, एंड देखते हैं चिप्स कैसे बनते हैं, आपको वीडियो बना कर दिखाएंगे। थैंक यू।